एक बार में बैच कितना का बन जाता है अपने पास? ये सारा कितना है? हाँ मतलब पाया कितना का डालते हैं बैच धान? ये 25 लीटर का। 25 लीटर। हाँ 25 लीटर में गिरता नहीं है? बाहर गिरता नहीं है? हाँ, सब जाता है। ठंडा रहेगा तो 20 लीटर खर्च जाएगा इसमें। हम्म। गर्म रहेगा तो 15 लीटर रहेगा। 15 और 2 लीटर। हाँ गर्म रहेगा तो। और ज़्यादा से ज़्यादा 20 लीटर के आसपास। हाँ और जब ठंडा रहेगा तो फिर 20 लीटर में पड़ जाएगा ये दवाई। अच्छा। ये अभी लगभग कितना डाला बैच में? ये हाँ ये लगभग कितना पड़ा था इस बार? दूध हम्म। 15 लीटर। 15 लीटर। प्रेशर अभी 100 से भी नीचे चल रहा है।